असम में बाढ़ की स्थिति लगातार बिगड़ रही है। राज्य के कई इलाकों में नदियां खतरे के निशान से ऊपर बह रही हैं। बारिश के कारण 10 जिलों में पानी भर गया है, जिससे 37,000 से ज्यादा लोग प्रभावित हुए हैं। वहीं असम में बारिश के कारण हुए भूस्खलन में एक व्यक्ति की मौत हो गई है। जानकारी के मुताबिक व्यक्ति की मौत घर की 4 दीवारी गिरने से हुई है। राज्य के जोरहट जिले के निमती घाट में ब्रह्मपुत्र खतरे के निशान से ऊपर बह रही है। वहीं कामपुर में कोपली और कामपुर जिले के पूथीमारी में भी नदियां खतरे के निशान से ऊपर बह रही हैं।